बचपन कितना खूबसूरत था ना। ना कोई टेंशन, ना कोई एक्सपेक्टेशंस। बस सुबह स्कूल, शाम को गली में क्रिकेट और रात को बिना किसी फिक्र के सो जाना। उस वक्त छोटी छोटी चीजें ही खुशियां देती थी। एक टॉफी मिल जाए तो दिन बन जाता था। टीवी पर कार्टून आ जाए तो दुनिया अपनी लगती थी। ना मोबाइल था, ना सोशल मीडिया, बस असली लोग थे और असली मुस्कुराहटें। अब सब कुछ है हमारे पास, पर वो सुकून, वो मासूमियत कहीं खो गई। लगता है हम बड़े तो हो गए, पर वो बचपन हमसे छिन गया।